Hello class, welcome back. Welcome back to your math classes. So kids, we have started our chapter conversion, measurement of length. And in that chapter, we have already done how to convert meter into centimeter and how to convert kilometer into meter. This much, so we have already done. Now, today we will do the vice versa. Vice versa means conversion of centimeter into meter. Okay, so today's class we'll start with conversion of centimeter into meter. Okay, so today's class we will start with conversion of centimeters into meters. See, अभी तक हमने क्या किया, हमारे पास ऐसे क्वेश्चन थे लाइक 2 meter और हमें क्या करना होता था, वी हैव टू कन्वर्ट देम इनटू वी हैव टू कन्वर्ट दिस यूनिट इन सेंटीमीटर. तो हम क्या करते थे, हम ऐसा करते थे कुछ 1 meter इक्वल्स टू 100 centimeter एंड देन 2 meter. 2 meter इक्वल्स टू 2 into 100 centimeter. 2 into 100 centimeter is equals to 200 centimeter. ऐसा करते थे, ठीक है? But now what we are going to do? Now we have to convert this 200 centimeter into meter. Okay? Now we have to do the opposite of what we were doing earlier. So let us see how we will do that. Okay. Now see. First of all, remember how we were converting rupees and paisa? I mean how we were converting paise to rupee? Same method we will apply here also. Now suppose if I have a number, say 800. Suppose I have a number that say 800 centimeter and I have to convert it into meter. Now what I'll do? 800 सेंटीमीटर से मीटर में जाना, व्हाट आई विल डू, ठीक है? सो यू नीड टू सेपरेट द वंस प्लेस एंड टेंस प्लेस फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द नंबर. व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू सेपरेट द वंस प्लेस एंड टेंस प्लेस फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द नंबर, ठीक है? सो इफ यू सब्ट्रैक्ट वन प्लेस एंड टेंथ प्लेस फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द नंबर, वॉट आई गेट, आई गेट 8. ओके, 8. सो माई आंसर इज 8 meter. नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस इन अदर वे, इन अ मोर इजी वे. सपोज आई हैव अ नंबर दैट सेज 425 centimeter. Suppose I have a number that says 425 centimeter. Okay. Now, I want to convert this into meter. So, this question asks like this, that 425 centimeter equal to how many meter. So, what I have to do? First thing is that just write down the number. Ye number as it is. Jaisa likha hai, waisa aapne yahan pe likh dena hai. So, if I write this number in the same way, 425 meter. Now आपको फिर क्या करना है, यू हैव टू मार्क अ डॉट टू प्लेसेस, वंस टेंस, टू प्लेस आपको लीव कर देना है. सी, वंस प्लेस एंड टू प्लेस, ये आपको लीव कर देना है. और यहां पे आपने क्या लगा देना है, सपोज सेम पॉइंट लगा देना है. तो दिस नंबर विल बी 4 meter एंड दिस विल बी 25 centimeter. Okay, now let us try to understand this in other way. See, what you have to do basically, you have to separate the two number, that is 2 digits, say ones and tens. For a digit ko aapko rest of the number se separate kar dena hai. Okay, jaisa hum expanded form mein karte the. Ab agar main isse ye dono digit separate kar do to ye iski place kya hai, 400.
So this will become 400. Okay, this will become 400 centimeter. And plus 25 centimeter. Okay. Now see, this number, ये number अभी भी किस में है? Centimeter में है. तो हमें क्या करना है? अभी फिर हम इसकी two place हटा देंगे. So what I we will get? We will get only 4. So our answer will be 4 meter and 25 centimeter. Okay, got it? चलो एक तरीके से और देखते हैं. Now see, here I'm having a number, say 425 centimeter. So सबसे पहले मैंने क्या किया? मैंने मीटर सेंटीमीटर का कॉलम बना लिया. ना मुझे पता है कि मुझे लास्ट से टू डिजिट क्या करना है, एक्सट्रैक्ट कर लेना है, सेपरेट कर देना है. तो लास्ट से टू डिजिट है 25. That I will separate and that I will write here. So this number will become 25. अब अगर हमने 25 अलग कर लिया तो यहाँ पे कितना बचा? यहाँ पे कितना बचा? यहाँ पे बचा सिर्फ 4. So I'll write 4 here. So our answer is 4 meter and 25 centimeter. Okay. Now let us see the next question. Now see, question number B is 308 centimeter. 308 centimeter को आपने convert करना है meter and centimeter में. तो सबसे easy जो तरीका है, we will apply that. We'll make two heading of meter and centimeter. हमने क्या किया? हमने meter और centimeter के दो columns बना लिए, ठीक है? Now राइट साइड से टू नंबर वी विल एक्सट्रैक्ट. राइट साइड से टू नंबर वी विल राइट देयर. तो वो क्या हो जाएगा? देखो वो नंबर है 08. अब 08 को हम या तो 08 लिखे या 8 लिखे, है ना? तो दिस विल बिकम 8. और चलो टू अवॉइड कंफ्यूजन राइट 0 ऑल्सो. जीरो एट सेंटीमीटर. ओके ना, अब जब 08 हमने उधर एक्सट्रैक्ट कर दिया तो हमारे पास क्या बचा? हमारे पास बचा खाली 3 meter. सो आवर आंसर इज 3 meter and 8 centimeter. दैट मीन्स 3 meter 8 centimeter, है ना? हमारे पास सिर्फ इतना बचा. ओके ना, टेकिंग वन मोर एग्जांपल. 616 सेंटीमीटर. 616 सेंटीमीटर. नाउ आई वॉन्ट टू कन्वर्ट दिस. वॉट आई डू? आई विल मेक टू हेडिंग, मीटर एंड सेंटीमीटर. हमने क्या किया? मीटर एंड सेंटीमीटर की टू हेडिंग बना दी, ठीक है? नाउ राइट साइड से टू प्लेस पे व्हाट यू हैव टू डू? यू हैव टू राइट साइड से टू प्लेस पे. ओके, तो राइट साइड से टू प्लेस इज व्हाट? 16. राइट साइड से टू प्लेस पे व्हाट वी विल गेट? वी विल गेट 16. ओके, 16. सो व्हाट वी विल डू? वी विल राइट दिस 16 हियर. हम कहां क्या करेंगे? वी विल राइट 16 हियर. हम 16 को इधर लिखेंगे क्योंकि हमने उसको एक्सट्रैक्ट कर लिया. तो हमने यहां पे 16 लिख दिया. Now next, अगर हमने यहां से 16 हटा दिया तो कौन सा नंबर हमारे पास बचा? वी आर लेफ्ट विथ ओनली 6. हमारे पास क्या बचा? खाली 6 बचा. तो दैट 6 वी विल राइट हियर. दैट 6 वी विल राइट हियर. सो अवर आंसर इज 6 meter 16 centimeter. अवर आंसर इज 6 meter and 16 centimeter. Okay, so we'll practice some more question. I'm going to erase the board.
Okay, see. So the next question that I am going to take is question number D. Say question number D is 348 centimeter. Question number D is 348 centimeter. Now what I have to do? मुझे इसे कन्वर्ट करना है. What I will do? I will make two columns. I will put a equals to mark and then one column, another column. This column will be of meter and this will be of centimeter. हमने क्या करना है? अब ये two digit what I will do? 4 and 8. Ones place के क्या है? See. If this is 3, this is 4 and this is 8. This is what? Ones place. This is 10th and this is 100th. So, हमें क्या करना है? Last के 2 digit हमें extract करके centimeter के column में लिखने हैं. Last के 2 digit हमने extract करके क्या करना है? Centimeter के column में हमें लिख देना है. Okay? So, let us write. Here what I'll write? 48. अब बच्चा क्या? 48 अगर हमने लिख दिया, तो बच्चा क्या? 48 हटा दिया तो हमारे पास बचा 3. We are left with 3 only. So our answer is 3 meter 48 centimeter. Answer क्या हुआ हमारा? 3 meter and 48 centimeter. Okay? चलो, we'll do some more question. Now the next question I'll give to you. You will solve that question. Okay, so I am going to write the next question. Question number E is 6 centimeter. 666 centimeter. Okay, chalo, solve this question. Come on, solve this question. Okay, now 666 centimeter. So what I'll do? सबसे पहले two lines, इधर meter, this side centimeter. Now 6 meter 66 centimeter. So unit and 100 की place पे क्या है बेटे? Unit and tens की place पे क्या है? 6 and 6. So 66. So we will write 66 here. And we are left with 6. So our answer is 6 meter 66 centimeter. Okay. Okay, come on, note it down. Completed? Okay, moving toward the next question. Okay, so we are going toward the next question. Now the next question, I'll take a bit difficult question. So see, next question is 260 centimeter. 260 centimeter. Okay, 260. सेंटीमीटर. सो व्हाट आई विल डू? सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे पहले वी विल मेक टू हेडिंग. मीटर और सेंटीमीटर की टू डिफरेंट हेडिंग वी विल मेक. मीटर एंड दिस विल बी सेंटीमीटर. नाउ टेल मी कौन सी डिजिट हम हटाएंगे? व्हिच टू डिजिट वी विल सेपरेट? वी विल सेपरेट दिस 60, राइट? बिकॉज़ दिस 60 इज एट वंस एंड एट टेंस प्लेस. वंस टेंस की प्लेस पे क्या है? वी आर हैविंग दैट 60. Okay. So, what we'll write here? We'll write 60. And here we'll write 2. So, our answer is 2 meter and 60 centimeter. Our answer is 2 meter 60 centimeter. So, see. What we are doing basically, we are just separating the number. We are having 3 digit number and we are just separating it into 2 parts.
एंड हाउ वी आर सेपरेटिंग, देखो 48 का एक टीम बना दिया और 3 का वन टीम बना दिया, तो लाइक दिस वी व्हाट वी आर डूइंग, वी आर जस्ट सेपरेटिंग द नंबर्स. Let us do some more question. Okay. So now kids, we have done enough question based on this. Based on meter into centimeter, changing meter into centimeter. Now the next we are going to do is exercise 8.2. Okay. Next we are going to do exercise 8.2. So wait, let me open that exercise for you. Yes, got it. Now, exercise 8.2, first question is convert into meter and centimeter and fill in the placeholder. Convert into meter and centimeter and fill in the placeholder. So this is our exercise 8.2 and the question says fill in the placeholder. Okay, first question, so let me write the question also. Convert into meter and centimeter and fill in the placeholder. Let us do. So the first question is 500 centimeter. First question is 500 centimeter. Okay. Now 500 centimeter is equals to this much of meter plus this much of centimeter and equals to this much of meter. See what we have to do? We have to convert 500 centimeter into meter and centimeter. Now 500 centimeter. So we will start from this place. हम क्या करेंगे, सबसे पहले वी विल राइट व्हाट वी विल डू, वी विल एक्सट्रैक्ट द दीज टू प्लेसेस, वंस एंड टेंस की प्लेस हम क्या करेंगे, वी विल एक्सट्रैक्ट इट. तो एक्सट्रैक्टिंग वंस एंड टेंस की प्लेस वी विल गेट, नाउ एक्सट्रैक्टिंग वंस एंड टेंस की प्लेस इधर वी विल गेट 0 0 सेंटीमीटर और 0 सेंटीमीटर यू में से. अब 0 0 अगर हटा दिया तो यहां पे कौन सा नंबर बचा, ओनली 5 मीटर, 5 मीटर 0 0 सेंटीमीटर. सो आवर आंसर विल बी 5 मीटर. गॉट इट? सी वंस अगेन, 500 सेंटीमीटर वाज आवर क्वेश्चन. फिर हमने क्या किया, उसको टू पार्ट्स में बांट दिया, 0 0 सेंटीमीटर को क्योंकि वो वंस और टेंस की प्लेस पे थे तो उनको हमने सेपरेट करके इधर लिख लिया एंड देन 5 मीटर वी हैव रिटन हियर. तो 5 मीटर 0 सेंटीमीटर एंड क्योंकि 0 सेंटीमीटर तो क्लोज कर दिया हमने तो वी विल गेट ओनली 5 मीटर हियर. ओके, नोट इट डाउन, देन वी विल मूव टुवर्ड द नेक्स्ट क्वेश्चन. कम ऑन, नोट इट डाउन. सी सेकेंड क्वेश्चन इज वेरी मच सिमिलर टू द फर्स्ट वन. And these placeholder, they are making these questions very easy. Okay. Moving towards the second question. Now, second question is 618. Second question is 618 centimeters. Second question is 618 centimeter and this is equals to
मीटर, सेंटीमीटर, मीटर, सेंटीमीटर एंड देन फाइनली एट लास्ट मीटर एंड दिस मच ऑफ सेंटीमीटर. नाउ 680. सो वी विल ऑलवेज स्टार्ट दिस क्वेश्चन फ्रॉम द राइट मोस्ट साइड. हम क्या करेंगे, वी विल ऑलवेज स्टार्ट दिस क्वेश्चन फ्रॉम राइट साइड. सो स्टार्टिंग दिस क्वेश्चन फ्रॉम राइट साइड वी विल गेट 18. हम सबसे पहले क्या करेंगे, टू नंबर्स को हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे. वी विल एक्सट्रैक्ट दिस टू नंबर. नाउ एक्सट्रैक्टिंग 18 वी विल राइट हियर 18 सेंटीमीटर. वी विल राइट देयर 18 सेंटीमीटर. ओके, हियर इट इज सेंटीमीटर एक्चुअली. ना अगर 18 हट गया, ठीक है, तो दिस 6 कितना सेंटीमीटर हुआ, जैसा हम लोग करते थे कन्वर्जन में, कन्वर्जन इनटू मीटर में. दिस 6 इज एट विच प्लेस, 1600, सो दिस विल बी 600 सेंटीमीटर, है ना. दिस 6 विल बी एट, दिस 6 विल बी 600 सेंटीमीटर, देन 18 सेंटीमीटर. नाउ अगेन 600 सेंटीमीटर है, दैट मींस 600 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 6 मीटर एंड 18 सेंटीमीटर. सो आवर आंसर विल बी 6 मीटर एंड 18 सेंटीमीटर. दिस इज व्हाट, दिस इज अवर आंसर. नाउ सी, अब 618 सेंटीमीटर. तो फर्स्ट ब्लॉक यहां पे क्या है, यहां पे सेंटीमीटर लिखा है, ठीक है, सेंटीमीटर है सेंटीमीटर. तो जैसा हम कन्वर्ट करते थे सेम वी विल डू हियर. 618 सेंटीमीटर मीन 600 सेंटीमीटर प्लस 18 सेंटीमीटर. नाउ 618 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू, सी 618 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 6 मीटर. 618 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 6 मीटर एंड ये 18 सेंटीमीटर विल बी एज इट इज. ये 18 सेंटीमीटर क्या रहेगा, एज इट इज यहाँ पे 18 बना रहेगा. सो आवर आंसर इज 6 मीटर एंड 18 सेंटीमीटर. दिस इज व्हाट, दिस इज अवर आंसर. नाउ नोट इट डाउन. कम ऑन, नोट इट डाउन. Completed. Can we move towards the next question? Convert into meter and centimeter. Okay, so we will use our easy method to solve this question. This question is convert into meters and centimeters. Now, the first question that we are having here is, first question is 805 centimeter. We have solved this type of question. First question is 805 centimeter. Okay. 805 centimeter. So, what we will do? First, we will make two blocks. सेंटीमीटर
एंड सेंटीमीटर. नाउ 805 सेंटीमीटर. तो सबसे पहले वी विल राइट दिस 05 हियर. तो विल गेट 05 सेंटीमीटर. अब अगर यहां से 05 हटा दिया तो ये कितना बचा? 800. इसकी प्लेस क्या है? 1/10. तो दिस विल बिकम 800. सो हियर वी आर हैविंग 800 सेंटीमीटर प्लस 5 सेंटीमीटर. ओके, सो दैट मींस आवर आंसर विल बी 8 मीटर 5 सेंटीमीटर. ओके, नाउ सी दिस इज वन ऑफ द मेथड और यू कैन डू इट डायरेक्टली आल्सो, नो प्रॉब्लम इन डूइंग लाइक दैट. और जस्ट मेक टू लाइंस, राइट मीटर हियर एंड राइट सेंटीमीटर हियर. ठीक है, अब हमने क्या करना है, टू प्लेस को आपने एक्सट्रैक्ट कर लेना है. 05 को आपने क्या कर लेना है? एक्सट्रैक्ट कर लेना है. तो इसे हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया. हियर वी विल राइट 5 सेंटीमीटर एंड दिस इज व्हाट, 8 मीटर. क्या बचा हमारे पास? जो नंबर आपके पास 100 पेज पे बचा, राइट दैट एट मीटर प्लेस. सो नाउ योर आंसर इज 8 मीटर एंड 5 सेंटीमीटर. ओके, नाउ मूविंग अहेड. सॉरी, लेट अस डू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 1710 सेंटीमीटर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सेंटीमीटर. सो वी विल सॉल्व दिस क्वेश्चन विद द इजीएस्ट मेथड, दैट वी विल जस्ट मेक टू कॉलम. यहां पे हमने क्या करना है? We will make two column. This one will be of meter and this one will be of centimeter. अब क्या करना है? Right से two place पे आपको क्या करना है? आपने number ले लेना है. ठीक है, right से two place पे आपको number लेना है. तो right देखो, right से two place पे क्या लिखा है उधर? 1 0, 1 and 0. ठीक है, सो 1 0 दैट मीन्स 10 सेंटीमीटर एंड 17 मीटर. सो आवर आंसर इज 17 मीटर एंड 10 सेंटीमीटर. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज 6 0 6 0 7 सेंटीमीटर. 6 0 6 0 सेंटीमीटर. ओके, नाउ दिस क्वेश्चन I want you guys to solve yourself. Come on, solve it yourself. चलो solve करो. Completed. We'll make two column. This will be meter and this will be centimeter. Now 60 60, so 1/10, these two number we will extract and we'll write here. So this will become 60 centimeter. Okay, and the remaining number we will write here in meter column. So this will become 60 meter. So our answer will be 60 meter and 60 सेंटीमीटर. नाउ सो किड्स, दिस इज इट फॉर टुडे. आई होप व्हेन वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट क्लास, टिल दैट टाइम यू ऑल विल कंप्लीट योर एक्सरसाइज 8.2 क्वेश्चन नंबर 1 2 5. ओके, एंड वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट क्लास.